दिल्ली, यूपी, राजस्थान और उत्तराखंड चारों राज्यों में मौसम ने करवट ले ली है। दिल्ली में कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है। तापमान 9 डिग्री तक गिरने की संभावना है। साथ में प्रदूषण भी सीवियर लेवल पर है। यूपी में भी ठंड ने रफ्तार पकड़ ली है। कानपुर में सबसे कम तापमान और अगले कई दिनों तक सुबह सुबह गहरा कोहरा छाया रहेगा। राजस्थान में भी बदलेगा मौसम। नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय है, जिस वजह से जोधपुर, उदयपुर, अजमेर में हल्की बारिश के आसार हैं। वहीं उत्तराखंड में मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन पहाड़ों में हल्का कोहरा छाया रहेगा। तापमान में 1 से 2 डिग्री सेल्सियस की बढ़त भी संभावना है। ताज़ा मौसम अपडेट के लिए फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।